हेलो एवरीवन, दिस इज़ प्रियंका एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल। आई होप कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो काफ़ी दिनों बाद ये सूरज की रोशनी हमें इस तरह से देखने को मिली है। तो मेरी गुड़िया रानी भी उठने की कोशिश कर रही है, मगर शायद उसे ब्लैंकेट की जो गर्माहट है वो इतनी अच्छी लग रही है कि वो सो के उठना ही नहीं चाहती। और इतनी सुबह सुबह जब ये सूरज की किरणें मेरे फेस पे पड़ रही थी तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, इसलिए मैंने सारे कर्टेन खोल दिए। और शिवांशी तो अभी सो रही है, बट अभी मैं सोच रही हूँ कि मैं इतनी जल्दी जाग गई हूँ तो अभी जाग करके क्या करें। बट सबसे पहले मैं आपको अपनी ग्लोइंग स्किन का राज बता देती हूँ कि आखिर मेरी विंटर में भी स्किन इतनी ग्लो कैसे कर रही है। सो आई हैव ऑर्डर्ड दीज टू प्रोडक्ट्स ऑफ मामा अर्थ, वन ऑफ द विटामिन सी डेली ग्लो फेस क्रीम एंड अनदर वन इज स्किन एलुमिनेशन फेस सीरम। सो एज वी ऑल नो, द मॉडर्न एंड कंटेम्प्रेरी लाइफ ऑफ आर्स इज फुल ऑफ हसल। मोमेंट ऑफ मोस्ट इम्पॉर्टेंटली लैक ऑफ टाइम, एंड विद ऑल द हसल वी आर ऑल्सो प्रेजेंटेड विद मैनी इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटीज एंड चैलेंजेस। वी वुड ऑलवेज वॉन्ट टू लुक एंड फील आवर बेस्ट इन सच सिचुएशन, वुडंट वी? Even though there are many products out there to get ready with, nothing beats radiance and glowing skin that keeps you ready for the sudden challenges and opportunities. Well, Mama Earth's Skin Illuminate Serum and Vitamin C Daily Glow Cream have got you covered. Crafted with the goodness of vitamin C and turmeric, the vitamin C present illuminates your skin, boosts collagen production and reduces pigmentation, whereas the turmeric present protects your skin from sun damage and revives your skin's long lost glow. So it's time to get the confidence to glow throughout the day, every day, as a vitamin C daily glow cream provides a perfect glow in the long term and not just for a short period of time. With the lightweight and moisturizing formula, this cream gets absorbed in the skin quickly and locks in the moisture and gives you a radiant fresh glow. And of course, you don't need to worry about using it on a daily basis. It is free of harmful chemicals and toxins. Not only this, the natural ingredients present in the cream help in protecting your skin from the harsh sun. So these products are going to give you a glowing radiant skin and reduces hyperpigmentation, brighten your skin, suitable for all skin types. Let's talk about the ingredients. It has vitamin C and turmeric. Vitamin C, it boosts collagen production and gives your skin a natural glow. And turmeric, enriched with antioxidant and anti-inflammatory properties, it brings out the skin's natural radiance and reduces dullness. Every time you buy from them, Mama Earth will link your order on the website to a tree that they plant. By 2025, Mama Earth is aiming to plant 1 million trees as part of this initiative. As you all know, Mama Earth products are available on Amazon, Nykaa, Flipkart, Purple and Mama Earth's official website and app. But they are now also available in stores near you. Message me or comment down below the next time you spot a Mama Earth store near you. Mama Earth is plastic positive and also an Indian brand. And most important thing I forgot to share, use my coupon code for extra 20% discount, which is already flashing in the screen. तो यहाँ पर हमारी गुड़िया रानी की भी सुबह हो चुकी है और मम्मी यहाँ पर शिवांशी को वेजिटेबल सैंडविच खिलाने की कोशिश कर रही है। तो काफ़ी दिनों बाद में आज धूप निकली है तो हम लोगों ने सोचा क्यों ना हम लोग गोविंद नगर चलते हैं। कुछ हमें चीज़ें भी खरीदनी थी और शिवांशी के लिए भी कुछ शॉपिंग करनी थी। फिलहाल अभी तो शिवांशी ने अपनी शॉपिंग स्टार्ट कर दी है, वो अपने लिए शूज़ सिलेक्ट कर रही है। और हम एक शॉप में आए थे जहाँ पे एक ये प्यारी सी बच्ची थी, शिवांशी से बहुत बात करने की कोशिश कर रही थी मगर पता नहीं क्यों शिवांशी इतना भाव खा रही थी। हाय शिवांशी,
हगी कर लो, हगी कर लो, हगी कर लो, वेरी गुड मम्मी, देखो तो जरा। तो घर आते आते काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया था, तो कुछ ज़्यादा हैवी खाने का मन नहीं था, तो डैडी ने बनाया था ये मिक्स वेजिटेबल पुलाव और ये हरी वाली चटनी, और सच में खाने में बहुत टेस्टी थी। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इतनी ठंड में, वो भी इतनी रात में, छत पे क्या कर रही हूँ। तो आज हमारे यहाँ चूल्हे में बनने वाला है टेस्टी टेस्टी यमी यमी सा खाना, और बन रही है एग करी और हाथ वाली रोटी। तो चूल्हा यहाँ पे जल चुका है, और सब्ज़ी बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ। ये जो मसाला है इसमें सारे खड़े मसाले यूज़ किए हैं, मैं आपको रफली बता रही हूँ। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में आपके साथ में शेयर करूँगी। और एक प्याज लिया है, मस्टर्ड ऑयल है, जीरा है, और कुछ लहसुन की साबुत कलियाँ हैं, और ये अंडे और आलू हैं। तो अंडे और ये आलू को हम लोगों ने पहले से ही बॉईल कर लिया था गैस पे ही, और अभी हम लोगों ने भगोने में मस्टर्ड ऑयल डाला है, और ये कुछ साबुत लहसुन है जिन्हें अभी फ्राई कर रही आंटी। अच्छा, सब एक साथ सिलबट्टे में। मुझे कुछ खास नहीं पता था कि आंटी ने उस मसाले में क्या क्या डाला है, इसलिए मैंने उन्हीं से ही पूछ लिया था। बाकी आपको अगर इसकी रेसिपी चाहिए किस तरह से हमने ये एग करी बनाई है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करूँगी। वेलाई मस्त से जो चूल्हे के खाने का टेस्ट आता है ना, वो कहीं नहीं आता है, और इस ठंड में चूल्हे का खाना मिल जाए तो फिर क्या ही कहने हैं। वेलाई करी हमारी बन करके तैयार हो चुकी है, और अभी रोटियां सिक रही हैं। वेल, चूल्हे का खाना मुझे तो बहुत पसंद है पर्सनली। आप लोगों को चूल्हे का खाना कैसा लगता है आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस तरह से देसी स्टाइल में ट्रेडिशनल तरीके से बनाया हुआ खाना कैसा लगता है आप लोगों को। मुझे ना एग करी में ये जो साबुत लहसुन पड़ते हैं ना, ये मुझे बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। आप लोगों को कैसे लगते हैं? तो एग करी और रोटी बन करके तैयार हो चुकी है, और अब मैं इन्हें टेस्ट करने जा रही हूँ। वेल, एग करी और रोटियाँ तो चूल्हे में बन गई थी, और यहाँ पे घर पे डैडी ने सैलेड बना करके रेडी किया था, ये भी बहुत टेस्टी लग रहा था। लाइट बंद करने, हाँ सबको सुला करके अब लाइट बंद करेगी। अब तुम कहाँ लेट हो? ये बैठू कहाँ लेटेगा? बना रही है इधर उधर जगह, देख रही है। क्या हुआ? अब क्या हुआ? अच्छा, जबरदस्ती। तो आपने देखा ना शिवांशी किस तरह से रूल्स फॉलो करती है, वो जैसे ही जान जाती है ना कि डिनर हो चुका है और अब सोने का टाइम हो गया है, तो वो किसी को नहीं उठने देती है। वो किस तरह से सबको पकड़ पकड़ के सुला रही, आप लोग देख ही रहे हैं।
तो अभी शिवांशी भाग करके गई है अपने नानू को लेने के लिए, और जब तक सब लोग नहीं लेट जाएंगे तब तक शिवांशी शांति से तो नहीं बैठने वाली है। वहाँ नहीं, यहाँ लेटो, उठो, लेटो यहाँ पे। अरे उठाओ, उठा दिया बीच में जगह बन नहीं रहा। सो तो गए नानू, अब क्या चाहिए तुम्हें? अरे उधर जगह, रुको मैं डैडी पैर ऐसे करती हूँ, एक सेकंड रुको। हाँ हाँ मैंने ओढ़ रखा है। बैठे यहाँ पे, रुको ये लो पिलो रख। चीयर्स शिवांशी, चीयर्स। तो आप लोगों ने देखा शिवांशी हम लोग को सुलाने के लिए कितनी मेहनत कर रही थी, और मेहनत करते करते वो बहुत ज़्यादा थक गई थी। सो यही तक था आज का हमारे व्लॉग, आई होप कि आप लोगों को पसंद आया होगा। और ये हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, आप यहाँ पे हमें फॉलो कर सकते हैं, हमारे चैनल को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय बाय एंड टेक केयर, एंड डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।